एक चींटी जो मरने के बाद भी चलती है। खतरनाक फंगस ओफियोकॉर्डाइप्सिस चींटी के शरीर में घुस जाता है। यह फंगस उसके दिमाग को कंट्रोल करता है और चींटी अब खुद के काबू में नहीं रहती। चींटी चढ़ती है पौधे पर उस ऊंचाई तक जहां फंगस सबसे बेहतर फैल सके। फिर आता है डेथ बाइट। पत्ते को काटकर चींटी वहीं अटक जाती है और मर जाती है। इसके सिर से निकलता है फंगस का डंठल और वो छोड़ता है जहर हवा में नई शिकार की तलाश में। कुदरत खुद एक हॉरर फिल्म है। ऐसे और फैक्ट्स के लिए फॉलो करें।